तो दोस्तों अगर आप Realme का कोई भी डिवाइस यूज़ कर रहे हैं तो उस डिवाइस में एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर आपके पास कोई भी बंदा कॉल करता है तो आपके मोबाइल में जो रिंगटोन होता है उस रिंगटोन की जो वॉल्यूम होती है, उसकी ऑडियो होती है, काफ़ी अगर लो सुनाई देती है, जिससे पता ही नहीं चलता है कि कौन बंदा आपको यहाँ पे कॉल कर रहा है। ये प्रॉब्लम अगर आपको देखने को मिल रहा है, साथ में कॉल आता है उस समय रिंगटोन आपको जो लो सुनाई दे रही है, और जैसे दोस्तों आप यहाँ पे वॉल्यूम बटन जो देखने को मिलता है, इसको अगर हाई करने की कोशिश करते हैं तो ये बटन भी यहाँ पे वर्क नहीं करता है, और जो रिंगटोन की जो ऑडियो होती है वो यहाँ पे इंक्रीज भी नहीं होती है। अगर ये प्रॉब्लम मिल रहा है तो उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक कॉल लगा के दिखाने वाला हूँ, उसके बाद बताने वाला हूँ कि इसको कैसे आप यहाँ पे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो चलिए एक मैं यहाँ पे कॉल लगा लेता हूँ। अभी दोस्तों मैंने यहाँ पे एक कॉल लगा लिया है, और कॉल लगाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो रिंगटोन की वॉल्यूम है काफ़ी लो सुनाई दे रही होगी। और जैसे मैं यहाँ पे दोस्तों इसमें वॉल्यूम पे इंक्रीज करने की कोशिश करता हूँ, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे इंक्रीज करने की कोशिश करूँगा तो ये यहाँ पे क्या होता है, इंक्रीज नहीं होता है। देख सकते हैं वॉल्यूम बटन यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। तो इस प्रकार का आपको प्रॉब्लम मिल रहा है, तो इसको कैसे सॉर्ट आउट करना है चलिए वो मैं आपको अब क्लियर कर देता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले तो मैं यहां पे मोबाइल को ओपन कर लूंगा। मैंने दोस्तों मोबाइल को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, सेटिंग में चले जाना है, और सेटिंग में जाने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर आपको टैप कर देना है। और साउंड एंड वाइब्रेशन पे टैप करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे वाइब्रेट ऑन रिंग वाला ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल कर लेना है। और वाइब्रेशन इंसेंटिव वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। वाइब्रेट ऑन रिंग वाला जो ऑप्शन मिल रहा है इसको आपको फुल करके रखना है, तो आपको एक वाइब्रेट भी सुनाई देगा। साथ में देखिए यहाँ पे रिंगटोन वाला ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले तो आपको साउंड मोड में जाना है। आपको क्या करना है, रिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, और उसके बाद यहाँ पे रिंगटोन वाला जो ऑप्शन मिल रहा है इसको आपको यहाँ पे फुल कर लेना है। अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फुल कर लिया है। देन आपको नीचे में जाना है। नीचे में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा मोर वाला, तो चलिए वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो मोर वाला ऑप्शन मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है, और इस पे दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा वॉल्यूम बटन फंक्शन वाला। ये आप देख सकते हैं वॉल्यूम बटन जो फंक्शन वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करें। और क्लिक करने के बाद अगर आपका यहाँ पे रिंगटोन वॉल्यूम सेलेक्ट किया हुआ है तो सिंपली आपको क्या करना है, इसको मीडिया वॉल्यूम पे सेट कर देना है। बस दोस्तों आपको ये सेट कर लेना है, और आप यहाँ पे देखिएगा जो आपने यहाँ पे रिंगटोन का वॉल्यूम यहाँ पे सेट किया है उतने ही आवाज़ में आपको यहाँ पे रिंगटोन सुनने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे वॉल्यूम को अप डाउन भी कीजिएगा तभी आपको कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। जो आपने रिंगटोन का वॉल्यूम यहाँ पे सेट किया है वही आपको सुनने को मिल जाएगा। चलिए अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ये यहाँ पे ठीक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए एक कॉल लग करके मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे रिंगटोन किया, अब आपको यहाँ पे पूरी वॉल्यूम यहाँ पे सुनाई दे रही होगी। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रही थी वो यहाँ पे फिक्स हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।